एक बार की बात है, एक जंगल में एक छोटी चिड़िया रहती थी। वह बहुत ही साहसी और समझदार थी। एक दिन वह चिड़िया अपनी सखियों के साथ खेलने लगी। उस जोरदार बारिश में सारी चिड़िया उड़ गई। बेचारी छोटी चिड़िया बैठकर सोचने लगी। मेरे सारे दोस्त तो चले गए, अब मैं इस बारिश में कहाँ जाऊँ? लगता है आज मुझे इस बारिश में ही अपना घर बनाना होगा। छोटी चिड़िया लकड़ी की तलाश में उड़ गई और उड़ते उड़ते एक जंगल में पहुंची, जहाँ उसे लकड़ियाँ मिल गई। जल्दी ही छोटी चिड़िया ने ढेर सारी लकड़ियाँ इकट्ठा कर ली और वह अपना घर बनाने के लिए शुरू हो गई। बहुत जल्दी उसने बहुत सुंदर घर बना लिया। इतना सुंदर घर देखकर वह चिड़िया बहुत खुश हुई और सोचने लगी कि अब उसके दोस्त उससे नहीं कहेंगे कि उसके पास घर नहीं है। अगले दिन सुबह उसके चिड़िया दोस्त उसको मिलने के लिए आए और उसका सुंदर घर देखकर चौंक गए। सारी चिड़िया बहुत खुश थी और पहले की तरह मिलजुल कर खेलने लगे।